दुनिया से लाखों साल पहले विलुप्त हो चुके 3 ऐसे जानवर जिनकी आवाज आपको जिंदगी में एक बार सुनना ही चाहिए। नंबर 1, टाइटेनोबोआ। टाइटेनोबोआ प्रजाति का यह सांप बहुत ही ज्यादा विशालकाय हुआ करता था, जिसकी लंबाई लगभग 40 से 50 फीट और वजन 1000 किलो तक हुआ करता था। और इसका टाइटेनोबोआ नाम टाइटैनिक जहाज की वजह से पड़ा है, क्योंकि इसका शरीर टाइटैनिक जहाज के बराबर हुआ करता था। ये रही इसकी आवाज। नंबर 2, पुली मेहमद। दुनिया का सबसे बड़ा हाथी जो आज से लगभग 10,000 साल पहले एक्सटेंट हो गए थे। इनकी आवाज कुछ ऐसी थी। नंबर 3, टेरोडेक्टाइल। आज से लाखों साल पहले ये उड़ने वाले डायनासोर आज के जिराफ से भी लंबे थे और ये अपने धारदार चोंच से हाथी जैसे बड़े जानवर का भी शिकार कर लेते थे। ये रही इनकी आवाज। और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए।